समय की बात है। एक गांव में एक बुजुर्ग किसान रहते थे जिनका नाम रामू था। रामू बहुत ही मेहनती और ईमानदार थे। उनका दिन रात खेतों में काम करने में निरंतरता रहता था। एक दिन रामू खेत में काम करते हुए थक गए। उन्होंने एक पेड़ के नीचे आराम करने का फैसला किया। जब वह पेड़ के नीचे बैठे तो उन्हें देखा कि एक चिड़िया उनके पास एक पत्थर के टुकड़े पर बैठी हुई थी। चिड़िया का एक पंख टूटा हुआ था। रामू को चिड़िया की हालत देखकर दया आई। उन्होंने चिड़िया को अपने हाथ में उठाया और घर ले आया। रामू ने चिड़िया को दवा और पानी दिया और उसे आराम करने के लिए एक छोटा सा घर बनाया। कुछ दिनों बाद चिड़िया का पंख ठीक हो गया और वह उड़ने लगा। पर चिड़िया ने रामू का घर छोड़ना नहीं चाहा। वह रामू के साथ रहना चाहती थी। रामू ने समझा कि चिड़िया उससे अपनी सहायता के लिए आई थी। उन्होंने चिड़िया को अपने दिल से घर में रखा और उसका ख्याल रखा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अगर हम किसी की मदद करते हैं तो वह हमारे साथ कभी न कभी वापस आता है और नेक दिल और दयालु व्यक्ति हमेशा खुश रहते हैं।